हेलो। हाँ दीपक। अरे वो 500 रुपए किए थे ना, उसमें से 200 रुपए कर दे यार। हेलो कौन? अरे यार आवाज ही नहीं आ रही थी तेरी। अरे 500 रुपए दिए थे ना परसों के दिन, उसमें से 200 रुपए कर दे। अरे यार बहन दे नेटवर्क इशू और यार आवाज ही नहीं आ रही यार तेरी। हेलो तेरे को आ रही है क्या मेरी? हेलो। अरे मैं 2,000 रुपए पेटीएम करवा रहा हूँ तेरे नंबरों पे। कौन सा नंबर है तेरे पेटीएम वाले? ये सुन है ना, और राहुल नाम आएगा राहुल, और स्क्रीनशॉट भेज दियो व्हाट्सएप पे, और डीपी और लगा रखी है मैंने फोन पे अपनी। ओ चिड़ी क्या, अब आ गई तुझे आवाज? वो नहीं नहीं, अब आ गई तुझे आवाज। हेलो हेलो।